हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका डबराल कोचिंग क्लासेस में। और आज मैं आपके लिए फिर से एक बड़ी नोटिफिकेशन लेके आया हूँ। यूके एसएससी की तरफ से ये नोटिफिकेशन इशू कर दी गई है और आपके लिए यानी उत्तराखंड वन दरोगा पशुधन प्रसार अधिकारी या रेशम निरीक्षक के जो भी एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए, और साथ ही जिन भी स्टूडेंट ने कनिष्ठ सहायक, आशुलिपिक या वैक्तिक सहायक की जो लिखित परीक्षा दी थी उनके लिए सबसे बड़ी नोटिफिकेशन है। उनके लिए टाइपिंग टेस्ट की डेट कब होगी ये यूकेएसएससी ने लेटेस्ट जो है इशू कर दी है, लेटेस्ट डेट इशू कर दी है और इन डेट्स पे आपके एग्ज़ाम कंडक्ट करवा दिए जाएंगे। सो चलते हैं, डिस्कस करते हैं इस पूरे टॉपिक को, क्या है इस टॉपिक में, क्या है इस नोटिफिकेशन में। तो चलते हैं आगे। यदि आप हमें सोशल मीडिया पर फॉलो करना चाहते हैं तो डबराल कोचिंग क्लासेस के नाम से आप फेसबुक में हमें ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे जो भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन है और ये जो भी पीडीएफ है ये आपको वहीं पे मिल जाएगी। इसके साथ ही टेलीग्राम में भी हमारा चैनल है डबराल कोचिंग क्लासेस के नाम से, जाके सर्च करिए। और यहाँ पे ऑलरेडी मेंबर्स, हमारे साथ बहुत सारे मेंबर्स कनेक्ट हो चुके हैं। जो भी नोटिफिकेशन होती है और वीडियो से संबंधित जो भी नोटिफिकेशन है, जो भी वीडियो मैं रिकॉर्ड करता हूँ, जो भी मॉडल पेपर या टेस्ट सीरीज़ हम लोग करते हैं, उन सारी चीज़ों की पीडीएफ आपको वहीं पे मिल जाती है। सो चलते हैं आगे। और यदि आप मुझे व्हाट्सएप पे पर्सनली जुड़ना चाहते हैं तो इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। मैं आपके आंसर्स का रिप्लाई करूँगा और जो भी क्वेरीज़ हैं, जो भी डाउट्स होंगे आपके, उसमें मैसेजेस के थ्रू आप मुझसे क्लियर कर सकते हैं। ठीक है, सो चलते हैं नोटिफिकेशन में आगे। और जो नोटिफिकेशन इशू कर दिया गया है यहाँ पे यूकेएसएससी ने, उनके द्वारा जो नोटिफिकेशन इशू किया गया है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं। तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका डबराल कोचिंग क्लासेस में। और आज आपके लिए यूके ट्रिपल एससी ने एक नोटिफिकेशन 1 अक्टूबर 2020 को जारी किया है। और ये जो नोटिफिकेशन है वो रिलेटेड है उस पोस्ट के लिए, उन एस्पिरेंट्स के लिए जो प्रिपरेशन कर रहे थे कनिष्ठ सहायक और आशुलिपिक या वैक्तिक सहायक के पेपर की, ठीक है ना, उससे संबंधित ये नोटिफिकेशन है। और इस नोटिफिकेशन में जो डेट बताई गई है जो टाइपिंग टेस्ट होगा, टाइपिंग टेस्ट होना है कनिष्ठ सहायक का और वैक्तिक सहायक का, और आशुलिपिक का जो टाइपिंग टेस्ट होगा उसके लिए डेट यहाँ पे अनाउंस कर दी है यूके ट्रिपल एससी ने, ठीक है। और इसके संबंध में उन्होंने जो डेट भी इशू कर दी है और टाइम, जो पेपर आपका कब होगा, किस डेट को आपका पेपर होगा, उससे संबंधित सारी जानकारियाँ इस नोटिफिकेशन में उन्होंने दे दी हैं। सो चलते हैं आगे और इस नोटिफिकेशन को पढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे 1 अक्टूबर को रिलीज़ किया गया है ये यूके ट्रिपल एससी के द्वारा। और विज्ञप्ति में क्या लिखा हुआ है मैं आपके लिए इसको पढ़ रहा हूँ, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। और ये नोटिफिकेशन आपके लिए फिर से जो उत्तराखंड वन दरोगा और जो सस्पेंस में जो भी स्टूडेंट थे कि उनका पेपर वगैरह कब होगा, तो ये दूसरा जो है एक हिसाब से स्पष्टीकरण आपके लिए हो सकता है यूके ट्रिपल एससी के द्वारा। फर्स्ट में तो वो वाला नोटिफिकेशन था जब उन्होंने जो उत्तराखंड गवर्नमेंट थी उसने परमिशन कर दिया था यूके ट्रिपल एससी को कि आप अब एग्ज़ाम करवा सकते हो। कुछ सर्टेन आपको मेजर्स लेने पड़ेंगे, आपको जो है कोविड-19 को स्प्रेड होने से रोकने के लिए कुछ जो है जो रूल्स हैं उनको फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो फर्स्ट वो था आपके लिए एक, ये सेकंड नोटिफिकेशन है जिससे आपको अब फिर से जो सचेत नहीं हुए हैं, जो थोड़ा सस्पेंस में हैं, उन लोगों को अभी जो है क्या कर देना है, अपने आप को जो है परीक्षा की तैयारी में लग जाना है आपको। ओके, तो ये सेकंड नोटिफिकेशन है आपके लिए। चलते हैं आगे, विज्ञप्ति में क्या लिखा हुआ है। देखिए कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा माननीय उच्च न्यायालय उत्तराखंड के अधीनस्थ कार्यालयों, जिला न्यायालयों और परिवार न्यायालयों में जो समूह गा के अंतर्गत कनिष्ठ सहायक, जिसका पद कोड 133 था, के रिक्त पद कितने 288 पदों पर, तथा आशुलिपिक वैक्तिक सहायक जिसका पद कोड 134 है, के रिक्त 41 पदों पर सीधी भर्ती हेतु जारी विज्ञापन के अनुसार 1 दिसंबर 2019 एवं विभिन्न विभागों में आशुलिपिक वैक्तिक सहायक जिसका पद कोड 07 है के सीधी भर्ती के पदों पर भर्ती हेतु जारी विज्ञप्ति के अनुसार दिनांक 6 नवंबर 2016 को लिखित प्रतियोगी परीक्षा आयोजित कराई गई थी। ओके, इनका पेपर 6 नवंबर 2016 को हुआ था।
और उक्त पद कोड 133 134 की लिखित परीक्षा परिणाम के आधार पर आयोग के द्वारा पूर्व में विज्ञप्ति संख्या 206 दिनांक 25 जून 2020 एवं पद कोड 07 की लिखित परीक्षा परिणाम के आधार पर विज्ञप्ति संख्या 650 दिनांक 30 सितंबर 2020 के द्वारा टंकण एवं आशुलेखन की परीक्षा में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों की औपबंधिक श्रेष्ठता सूची आयोग के वेबसाइट पर अपलोड या प्रदर्शित करी गई है। ठीक है ना। जो इन एग्ज़ाम में अपीयर हुए थे उनकी जो मेरिट लिस्ट है वो इशू हो गई है, और उस मेरिट लिस्ट में जिन भी स्टूडेंट्स का नाम है वो आगे फर्दर यहाँ पे अपीयर होंगे टाइपिंग टेस्ट के लिए। ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पे आगे कि उक्त परीक्षा उपरोक्त के दृष्टिगत पद कोड 133 एंड 134 एवं पद कोड 07 में टाइपिंग एवं आशुलेखन परीक्षा हेतु जारी औपबंधिक श्रेष्ठता सूची में सम्मिलित समस्त अभ्यर्थियों को सूचित किया गया है कि निम्न विवरणानुसार संबंधित अभ्यर्थियों की टंकण एवं आशुलेखन की परीक्षाएं आयोजित होंगी। देखिए यहाँ पे क्या टाइम रहेगा और क्या शेड्यूल है इनका। तो जो कनिष्ठ सहायक है जिसका पद कोड 133 था, इसका जो एग्ज़ाम होगा 1 दिसंबर 2019 को इसकी लिखित परीक्षा हुई थी, और इसकी जो है टाइपिंग टेस्ट होगा ये आपका 12 तारीख को 12/10/2020 से 14/10/2020 के बीच में ये जो है एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा। ओके। और जो आशुलिपिक वैयक्तिक सहायक जो पद कोड 134 था उसमें भी आपका टंकण एवं आशुलेखन की परीक्षा होनी है, और ये 3/11 और 7/11/2020 यानी जो नवंबर का मंथ होगा उसमें आपके एग्ज़ाम कंडक्ट करवा दिए जाएंगे UKSSC के थ्रू। ओके। एंड जो आशुलिपिक वैयक्तिक सहायक है 07 जिसका पद कोड है 6 नवंबर 2016 में इसकी जो है रिटन टेस्ट हुआ था, और इसकी जो है टंकण एवं आशुलेखन की जो परीक्षा है ये भी आपको सिमिलर डेट पे ही होगी। ओके। 3/11/2020 और 7/11/2020 को भी इन दोनों आशुलिपिक वैयक्तिक सहायक इन दोनों पोस्ट की जो है टाइपिंग टेस्ट और आशुलेखन वगैरह आपसे करवाया जाएगा। ओके। देखिए उपरोक्त तालिका के स्तंभ 5 व 6 के अनुसार टंकण एवं आशुलेखन परीक्षा हेतु निर्धारित स्थान एवं समय की जानकारी के साथ समस्त अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र दिनांक 5/10/2020 से आपके जो एडमिट कार्ड हैं एडमिट कार्ड आपको जल्दी इशू कर दिए जाएंगे। जो 5 अक्टूबर 2020 उस तब तक जो है आपके एडमिट कार्ड जो है इशू हो जाएंगे UKSSC के द्वारा। ओके। और चलते हैं आगे कुछ नोटिफिकेशन तो है नहीं, यही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन था। अब आपको जो जिन भी अपीयरेंस जो परीक्षा देने वाले स्टूडेंट्स हैं, ठीक है ना, जो एस्पिरेंट्स हैं उनको जो है टाइपिंग टेस्ट के लिए प्रैक्टिस शुरू कर देना चाहिए। ठीक है। और जितनी भी आयोग ने क्राइटेरिया रखा हुआ है, जितने भी वर्ड पर मिनट या जितने भी की डिप्रेशन की उन्होंने क्राइटेरिया में मेंशन कर रखा है, उस हिसाब से आपको टाइपिंग टेस्ट में जुड़ जाना है। ओके। जिन बच्चों के पास कंप्यूटर वगैरह नहीं है वो उनके पास स्मार्टफोन एंड्रॉयड तो सभी के पास होता है, आप एक कीबोर्ड ले आइए और OTG केबल जिसके थ्रू जो है आप टाइपिंग अपने फ़ोन में ही कर सकते हैं। ओके। और हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग में आप एक्सपर्ट बन सकते हैं और इस एग्ज़ाम को आप क्रैक कर सकते हैं। ओके। आपके लिए ज़रूरी नहीं होता है कि आपके पास कोई कंप्यूटर हो, यदि आपकी करने की इच्छा है तो आप फ़ोन से ही बाय द कीबोर्ड आप जो है टाइपिंग कर सकते हो। ओके। सो यहाँ पे आप लोगों को लग जाना है परीक्षा में, बिल्कुल रेडी हो जाइए, और जो भी टाइपिंग टेस्ट है आपका उसके लिए बिल्कुल तैयार हो जाइए। और वन दरोगा कनिष्ठ और वन दरोगा और उसके साथ ही जो पशुधन प्रसार अधिकारी रेशम निरीक्षक, आप लोगों को बिल्कुल मैं फिर से रिवाइज कर रहा हूँ, आप लोगों को एक्टिवेट हो जाना है। ओके। और अपने परीक्षा में जुट जाना है। ओके। बायोलॉजी, जूलॉजी, केमिस्ट्री एंड फिजिक्स से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस जो भी क्वेरीज हैं या प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर यदि आप सॉल्व करना चाहते हैं, ठीक है ना, तो वो आप हमारे चैनल डबराल कोचिंग क्लासेस में जाके वहाँ पे हमने तकरीबन 25 से 26 अभी तक लेक्चर अपलोड कर दिए हैं, जिसमें हमने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को रखा है, उनको सॉल्व किया है, उनकी डिटेल एनालिसिस हमने करी है। और अगर देखेंगे आप तो अदर स्टूडियोज़ वगैरह पे आपको सिंगल ऐसा ही मिलता है क्वेश्चन और उसके आंसर मिलते हैं, लेकिन यहाँ पे हम आपको वेरियस एस्पेक्ट्स यहाँ पे क्लियर करते हैं आपको, ठीक है ना। डबराल कोचिंग क्लासेस के नाम से आप जो है सर्च करिए, अभी आप इसी चैनल पे तो जा सकते हैं वहाँ पे प्लेलिस्ट में, और सारी जो प्लेलिस्ट में जो वीडियोस हैं, जो भी लेक्चर्स हैं हमारे, उनको अवेल कर सकते हैं। ओके। और अपने फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी में जो भी और एग्रीकल्चर में जो भी आपके कन्फ्यूजन्स हैं वो आप क्लियर कर सकते हो। सो
चलते हैं फ्रेंड्स, ये तो था, दिस इज़ द एंड ऑफ दिस टॉपिक। और आपने समझ लिया होगा, और ये जो एक इशारा था यूके ट्रिपल एस सी के द्वारा, वो भी आप समझ गए होंगे। सो थैंक्स अ लॉट, थैंक्स फॉर लिसनिंग, हैव अ नाइस डे, गॉड ब्लेस यू ऑल, थैंक यू वेरी मच।